सो हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय चैनल मोइन अली ब्लॉग। और कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग को पता ही है, आपका भाई गया था सोलो लद्दाख। अभी तक आपने लोग ने वीडियो नहीं देखा है, जाके ब्लॉग मेरा देखिए, प्लेलिस्ट मैंने लद्दाख की बना दिया है। और कीप सपोर्ट, डू सब्सक्राइब। लाइव अपडेट लेने के लिए मेरा इंस्टाग्राम पे आप लोग फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज भी है वहाँ हमारा, उस पर भी आप लोग देख सकते हैं, वीडियोस मैं डालता हूँ। मैंने जब लद्दाख का टूर गया था तो सर्विस करवाई थी, फिर सर्विस करवाया नहीं था, तो आज सुल्तान की सर्विस करवाएंगे और टायर भी चेंज करवाएंगे, क्योंकि टायर में भी मेरा 22,000 किलोमीटर चल चुका है। और लद्दाख जाने से पहले मैंने सुल्तान का टायर चेंज करवाया नहीं था, तो आज चलते हैं, टायर भी चेंज करवाएंगे और टायर चेंज करवाएंगे, सर्विस भी कराएंगे। जो जो काम होगा सुल्तान के ऊपर आप लोग को दिखाएंगे। आपका भाई लद्दाख में क्या उधम मचाया था और उसका रिएक्शन क्या आता है सुल्तान के ऊपर, कि क्या कॉस्ट आएगा, क्या सर्विस हुई थी और क्या क्या पार्ट्स ख़राब हुए हैं, तो वो सबका चेक होगा। और मैंने ऑनलाइन टायर देख लिया है, जूम डी कंपनी का C8 का ही लगवाऊंगा, जो कि भैया ने 1200 रुपये बताया है, प्लस लगवाने का 50 रुपीज़ और स्नेपल एयर वाला, तो सब मिला जुला के 1300 पड़ेगा। तो लगवाएंगे। चलो चलते हैं, आप लोग को रास्ते में मिलते हैं, दिखाते हैं क्या क्या काम करवाना है। ऐसा है कि अभी यहाँ पे सुल्तान की मोबिल चेंज करवा के देख रहे हैं कि कितना है। सर्विस करवाएंगे, लेकिन मोबिल यार पहले चेंज करवा लेते हैं, अभी टाइम है नहीं हम लोग के पास। और जब से आया हूँ तो थोड़ा सा जो जितने भी होल्ड ऑन और पेंडिंग वर्क थे तो उसी सब को करवा रहे हैं। भाई साहब, यही मोबिल निकली है, ब्लैक है, ठीक है। सुल्तान उतना नहीं ख़राब किया मोबिल, बस अब टॉपअप करवाते हैं। वहाँ पे चेंज करवाया था ले में, अभी साफ है, तो अभी हमें ख्याल से इसको सही ही है का अभी चले। हाँ, अभी तो क्या है, बाहर चलेगा। सुल्तान के साकर का ब्रेक शू बूस ना, सॉरी बूस ख़राब हो गया था, तो उसी को चेंज करवाया है। पूरा नहीं चेंज करवाता तो गाड़ी में दिक्कत हो जाती, तो इसीलिए बूस चेंज करवा रहे हैं। अब अंदर का देखते हैं कि होगा कि नहीं होगा सही। राजा भाई सही है अंदर का। ब्रेक शू भी साफ़ कर दिया है बालू कागज़ से, तो अभी भी ठीक है, चलेगा। तो अभी इसको चेंज करवाने की ज़रूरत है नहीं। सुल्तान बजट बहुत बना के लेके चल रहा है। ये चीज़ जो आप देख रहे हैं, ये अगर सफ़ेद है तो आपका एवरेज अच्छा देगा जी। अगर ये ब्लैक में रहेगा तो आपका एवरेज अच्छा नहीं देगा, उससे गाड़ी आपकी पेट्रोल पी रही है। अच्छा, इससे आप देख सकते हैं कि ये वाइट है अभी। अच्छा। और ये ब्लैक रहेगा तो एवरेज नहीं देगा। अच्छा, साहब पूरा टायर एकदम टकला हो चुका है, एकदम घिस चुका है। ले गया था एकदम तो परफेक्ट था, और वापस आया हूँ तो एकदम हो गया है काम। तो अब नेक्स्ट राइड पे नया ऑफ रोडिंग टायर लेना पड़ेगा।
पूरा टायर यहाँ से देखेंगे कट चुका है पूरा। 4 साल इस टायर की लाइफ हो चुकी है। 4 साल तक मैंने इसको चलाया था। अब पूरा पीछे से पूरा टकला भी हो गया है, घिसा भी गया है, तो इसको चेंज कराना जरूरी कि लॉन्ग राइड पे सब आने जाने में दिक्कत कर रहा था। सो फाइनली भाई अभी टायर लिए हैं, ये जूम डी के लगवाएंगे क्योंकि मुझे यही समझ में आ रहा है परफेक्ट लगने में भी ठीक रहेगा और पूरा स्पीड है 100 की, तो इसी को चेंज करवाएंगे पूरा अंदर, तो लॉन्ग राइड पे जाने में मज़ा भी आएगा। और कुछ तो समझ में नहीं आ रहा है, परफेक्ट भी लग रहा है। इसमें में भी मुझे लग रहा है पंचर होने में कम टाइम लेगा और कोई में पंचर होने के चांसेस ज़्यादा लगते हैं। टायर भी कट भी गया था उसमें। तो फाइनली अपना नया टायर लग चुका है। अब लॉन्ग राइड पे और कहीं भी आने जाने के लिए टेंशन नहीं होगा, सोचना नहीं पड़ेगा बहुत। वैसे भी 22,149 किलोमीटर वो वाला टायर मैंने चला चुका था, तो नया टायर चेंज करना भी ज़रूरी था क्योंकि कंफर्ट रहेगा। तो फाइनली अपना टायर चेंज हो चुका है। अब सुल्तान भी एकदम परफेक्ट है। अब संडे को लॉन्ग राइड पे जाने में कहीं आगे पीछे 100 किलोमीटर तो टेंशन नहीं होगा क्योंकि बहुत ज़्यादा ही टायर घिस चुका था, तो टेंशन भी था लॉन्ग राइड पे जाने के लिए। बार बार पंचर भी हो रहा था, एयर भी फ्लो पता नहीं कहाँ से निकल रहा था। तो तब आप लोग को मिलते हैं थोड़ी देर बाद घर पे पहुँच के, और कुछ काम कर लेते हैं पहले। सो फाइनली अभी बस घर पे जस्ट आया हूँ, बहुत थक गया था। काम भी आप लोग ने देखा सुल्तान के साथ क्या क्या हम लोग ने करवाया है, और सोचा था कि स्पीति राइड करूँगा या नॉर्थ ईस्ट की राइड करूँगा तो टायर चेंज करवाऊँगा, लेकिन प्रॉब्लम बार बार आ रही थी, एयर लीकेज हो रहा था और दिक्कत भी हो रही थी। इधर उधर जाने के लिए राइड पे जाऊँगा तो कहीं टायर पंचर ना हो जाता, इसलिए रिस्क मैंने लिया नहीं, टायर अभी से चेंज करवा दिया। अब टेंशन फ्री रहेंगे, कभी भी राइड पे जाना होगा तो कोई टेंशन नहीं रहेगा, तो इसलिए करवा दिया गया था। और अभी तक आप लोग ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो डू सब्सक्राइब, कीप सपोर्ट। टिल देन टेक केयर, बाय बाय। अब चलते हैं, अलविदा करते हैं, इस ब्लॉग को एंड करते हैं। आज का दिन बहुत ही ज़्यादा ही काम था और क्या ही बताएं, तो अब
तैयारी करते हैं स्पीति राइड की, जो कि मैंने प्लान कर रहा हूँ। अब धीरे धीरे सब प्रिपरेशन करना है और भी चीज़ें। तो बस इसी तरह आपके भाई को प्यार देते रहिएगा। चलते हैं, खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।